यह देखो प्यारे बच्चों रेड पांडा। रेड पांडा को हिंदी में लाल पांडा कहते हैं। यह पहाड़ी इलाकों में पाया जाता है। यह देखो प्यारे बच्चों पांडा। पांडा को हिंदी में पांडा कहते हैं। पांडा बांस खाना पसंद करता है। यह देखो प्यारे बच्चों स्लॉथ बेयर। स्लॉथ बेयर को हिंदी में आलसी भालू कहते हैं। यह धीरे धीरे चलता है और शहद खाता है। यह देखो प्यारे बच्चों कोआला। कोआला को हिंदी में कोआला कहते हैं। यह बहुत शांत जानवर होता है। यह देखो प्यारे बच्चों कंगारू। कंगारू को हिंदी में कंगारू कहते हैं। यह अपनी थैली में बच्चों को रखता है। यह देखो प्यारे बच्चों हिप्पोपोटामस। हिप्पोपोटामस को हिंदी में दरियाई घोड़ा कहते हैं। यह ज्यादातर पानी में रहता है। यह देखो प्यारे बच्चों वाइल्ड बोर। वाइल्ड बोर को हिंदी में जंगली सूअर कहते हैं। यह खेतों को नुकसान पहुंचाता है। यह देखो प्यारे बच्चों वाइल्ड बफेलो। वाइल्ड बफेलो को हिंदी में जंगली भैंसा कहते हैं। यह भैंसा बहुत ताकतवर होता है। यह देखो बच्चों चिंपैंजी। चिंपैंजी को हिंदी में चिंपैंजी कहते हैं। यह बहुत समझदार जानवर होता है। यह देखो प्यारे बच्चों गोरिल्ला। गोरिल्ला को हिंदी में गोरिल्ला कहते हैं। यह बहुत ताकतवर होता है। यह देखो प्यारे बच्चों क्रोकोडाइल। क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। यह पानी और जमीन दोनों जगह रह सकता है। यह देखो प्यारे बच्चों हायना। हायना को हिंदी में लकड़बग्गा कहते हैं। यह हंसने जैसी आवाज निकालता है। यह देखो प्यारे बच्चों जैकल। जैकल को हिंदी में सियार कहते हैं। सियार चालाक और तेज जानवर है। यह देखो प्यारे बच्चों वाइल्ड बोर। वाइल्ड बोर को हिंदी में जंगली सूअर कहते हैं। यह खेतों को नुकसान पहुंचाता है। यह देखो प्यारे बच्चों ब्लू बुल। ब्लू बुल को हिंदी में नीलगाय कहते हैं। नीलगाय भारत का बड़ा जंगली जानवर है। यह देखो बच्चों जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। जिराफ सबसे लंबा जानवर होता है। इसकी गर्दन बहुत लंबी होती है। यह देखो प्यारे बच्चों जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में धारीदार घोड़ा कहती है। जेब्रा के शरीर पर काली सफेद धारियां होती है। यह देखो प्यारे बच्चों डियर। डियर को हिंदी में हिरण कहते हैं। हिरण बहुत तेज दौड़ने वाला जानवर होता है। यह देखो प्यारे बच्चों स्वाम्प डियर। स्वाम्प डियर को हिंदी में 12 सींगा कहते हैं। इसके सींग बहुत बड़े होते हैं और 12 सींग होते हैं।